मीटिंग ऑफ राजीव गांधी पंचायत राज टीपीसीसी अदर पर्सन्स क्योंकि हम लोग बाहर ढूंढते हैं कि लोगों को हम दूर कर सकें और इसीलिए दूर करना आसान है, लोगों को जोड़ना बहुत मुश्किल है। जब हम लोग धर्मनिरपेक्षता की बात करते हैं तो लोग ये बोलते हैं कि नहीं, मतलब धर्मनिरपेक्षता नहीं है, ये तो मुसलमानों को आप ज्यादा आजादी देते हो। ये उनका आर्गुमेंट है, क्योंकि उनको लगता है कि कोई मुसलमान ठीक है जिनको कि ये तय करेंगे कि ये ऐसे नहीं, ये उनका सोच है। फिर जब आप सोशल जस्टिस की बात करते हो, आरक्षण देते हो, तो वो बोलते हैं कि आरक्षण का तो कुछ लगता ही नहीं है, वो तो कोई कॉम्पिटिशन भी नहीं है, वो पढ़ते नहीं है लेकिन आप उनको फ्री में पढ़ा रहे हो। फिर जब हम महात्मा गांधी नरेगा करते हैं तो वो क्या बोलते हैं कि सबको आपके फ्री में देने का अगर कर दे। तो समावेश करना बहुत मुश्किल है, लोगों की तकलीफ को दूर करना और उनको अपने साथ जोड़ना मुश्किल है। हम लोग उसमें बड़ी लोगों को दूर करना बहुत आसान है, क्योंकि उसमें तो कई बहाने हैं कि ये ऐसा करते हैं इसलिए ये ठीक नहीं है, हम लोग खाद्य सुरक्षा देंगे तो लोग मुफ्त में खाने लगेंगे, काम तो कोई करते ही नहीं है, जैसी कई बातें लोग कहते हैं, जबकि हमको लोगों को जोड़ने की जरूरत है।